नमस्कार दर्शक बंधु ओडिशा को डराउची वर्षा। हाँ दर्शक बंधु ओडिशार एवं समस्त जिले में वर्षार संभावना देखा देती सहित आंचलिक पाणीपाग केन्द्र जो सूचना आसी आपण मैंने जाना पर विश्वास भी करें ओडिशार यही सब जिले में प्रबल अति प्रबल मात्रा जहाँकि वर्षा हबार संभावना रही से भी पुणी केते दिन पर्यंत आपण मानू यही सब जिले में वर्षा हबार संभावना रही जदि आपण पाणीपागर ताजा अपडेट जानापी चाहते तो आज वीडियो को आपण शेष पर्यंत देखा पड़ो जहाँकि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र तरफ जो सूचना मिली तो निश्चय वीडियो को शेष पर्यंत देखो सहित भल लगे वीडियो उपर एक लाइक देवे और सांगसाथी समस्त को वीडियो को शेयर पे करेंगे। तो चलतु दर्शक बंधु जानी नवा पाणीपागर ताजा अपडेट जहाँकि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र तरफ जहाँकि मिलता जो सूचना अनुसार आपण मानकर जिले में जहाँकि वर्षार संभावना पुणी थे देखा जहाँकि गत काली ठारू वर्षार संभावना देखा बालेश्वर समेत मयूरभंज भद्रक यही केते गुड़िया जिले में जहाँकि गत काली ठारू वर्षा झिपिझिपि आरंभ हो सारी आज वर्षार परिमाण जहाँकि से झिपिझिपि रही किंतु सबुठु बड़ कथा है सबू जिला गुड़िक वर्षार संभावना देखादेव मात्र ओडिशार दुई तीनोटी जिला को छाड़देला आपण मानक समस्त जिले में जहाँकि यही वर्षार संभावना देखादेव किंतु झिपिझिपि वर्षा प्रायतः सबू जिले में यही बहुत कम जिले में जहाँकि स्वल्प धरण वर्षा हो पारे किंतु सबू जिले में यही झिपिझिपि वर्षार संभावना रही। तो चलतु जानिनबा केते तारीख आपण मानक जहाँकि यही वर्षा देखा मिलूँ जहाँकि यही वर्षार संभावना केबे यही वर्षा बंद हो तापर पुणी थे आपण मानकर शीतर प्रकोप जारी हो। तो निश्चय जानतु दर्शक बंधु ता पूर्व आप समस्त को गोटे अनुरोध करी आपण मैंने जब यही नुआ नुआ वीडियो सर्वप्रथम देखा चाहते आम टी ओडिया चैनल को प्रथम सब्सक्राइब कर दिंतु पाखे घंटी बटन को दबाई दी ऊपर ऑल घंटी को दबाई देले आम प्रतिदिन आपंट नुआ नुआ वीडियो नहीं आसो आपने सर्वप्रथम यही सब वीडियो को देखिपारे। तो देखो जमीक आंचलिक पाणीपाग केन्द्र तरफ जो सूचना आसी आपण 26 27 28 तारीख पर्यंत आपण जिला मानक यही कोहला पाग रहित जमीक कही झिपिझिपि वर्षार संभावना रही है। आपण तो जानते 26 तारीख रू जहाँकि बालेश्वर जमीक कही मयूरभंज भद्रक यही जिला मानक जहाँकि झिपिझिपि वर्षा आरंभ हो सारी सहित आपण 27 तारीख में यही कोहला पाग झिपिझिपि वर्षा सांग को जहाँकि पवनर बेग 30 ରୁ 40 किलोमीटर प्रति घंटा जहाँकि रही पारे किंतु 28 तारीख में पाग परिवर्तन होबार जहाँकि बहुत संभावना रही 28 तारीख में पुणी पाग परिवर्तन हो एवं 29 तारीख पाखर जमी शीत चली से शीत पुणी थे आसो ये सबुठ बड़ अपडेट ताजा अपडेट पाणीपाग केन्द्र तरफ मिली सूचना अनुसार दर्शक बंधु आपण तो डिटेल्स जनइली पाणीपागर फुल अपडेट जहाँकि रही आंचलिक पाणीपाग तरफ तो निश्चय आज वीडियो आपको भल लगी दर्शक बंधु जब भल लगी निश्चय वीडियो पर एक लाइक देवा सहित सांगसाथी समस्त को शेयर करूँ चैनल को सब्सक्राइब करना तो सब्सक्राइब कर कमेंट करने जमा भी भूलु ना।